Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we will continue grammar lesson number 13 present continuous tense. Page number 54 from your textbook. Grandma and friends have come to play. Come to close a big black hole. Grandma और उसके जो friends हैं वो big black hole को close करने आए हैं. Oh no, the big black hole is pulling us. Our space is moving towards it. We must turn around quickly. Grandma, we are trying. My hands are slipping. Grandma बोल रहे हैं कि हमें जो ये ब्लैक होल है वो हमें पुल कर रहा है और हम जो स्पेसशिप्स जो हमारे जो स्पेसशिप्स है उसके टूवर्ड्स मूव कर रही है. तो जीटी और पोस्ट क्या बोल रहे हैं कि वी हम लोग ट्राई कर रहे हैं और हम हमारे जो हाथ है वो स्लिप हो रहे हैं, मतलब फिसल रहे हैं. So we use the present continuous to talk about actions that are happening now. For example, I am climbing up the tree. Our spaceship is moving. So exercise A, read the following passage on Olive Ridley turtles. Circle the verbs that are in the simple present tense and underline the verbs that are in the present continuous tense. Don't forget to include helping verbs as well. Hi, my name is Oliver. I am an Oliver Ridley turtle. I live in the Pacific Ocean. The turtle travels a lot. I travel from South America to India, Sri Lanka and Bangladesh regularly. These days I am traveling from one school to another in Asia. On the way, I meet children like you and talk to them. We are harmless creatures. Young turtles eat garbage on the beach and fall sick. Hence, it is important to keep the beaches clean. Look at the right. Miss Handbag is standing there. She is holding a handbag made of leather. It was the skin of an Oliver Ridley turtle. I knew human beings are not only eating our meat, they also use our skin to make leather bags and belts. Let us turtle be turtle. It's no fun to be a bat. ये पूरा जो पैराग्राफ है उसमें हमें सर्कल करना है वर्ब्स को जो सिंपल प्रेजेंट टेंस में हो और अंडरलाइन जो वर्ब्स को करना है वो जो प्रेजेंट कंटिन्यूस में हो. तो हम सर्कल करेंगे आई ट्रैवल से. देन आई एम ट्रैवलिंग. देन आएगा शी इज holding. Then human beings are not only eating pe hum underline karenge. Okay, so now we also use the present continuous to talk about planned actions in the future. We know we are going to do this actions in the future. Hame pata hai ki hum present continuous mein jo planned action ho future mein wo karne wale hain. Aur we know we are going to do this action in future aur hame pata hai ki hum ye jo actions hai wo hum future mein karne wale hain. Example, they are going to visit Saturn soon. वो लोग Saturn को visit करने वाले हैं बहुत जल्द. We are learning Sinhala from new week. So, we are learning Sinhala from next week. तो हम Sinhala learn करने वाले हैं next week से. So now exercise B, circle all the verbs that talk of current plans that will be completed in the future. The first one has been done for you. जॉन इज वॉचिंग पे सर्कल किया है. क्यों? क्योंकि वो करंट प्लान में है. जॉन इज वॉचिंग अ प्ले दिस इवनिंग. शी इज टेकिंग अ टैक्सी एट 5 o'clock. इज टेकिंग पे हमें सर्कल करना है. हर फ्रेंड्स आर मीटिंग हर एट द थिएटर एट 5:30 PM. आर मीटिंग पे सर्कल करना है. दे आर ईटिंग एट रेस्टोरेंट आफ्टर द प्ले. आर eating. I am meeting John there. John there. तो AM meeting. So AM meeting पे हमें circle करना है. It is going to be a great fun. Is going को भी हमें circle करना है. Now positive statement in present continuous. We use the following form to make positive statement. पॉजिटिव स्टेटमेंट दिए हैं हमें एक साइड और हमें एक साइड एग्जाम्पल्स दिए हैं. एम इज आर उसके साथ हमें क्या यूज़ करना है? तो कि बेस फॉर्म जो वर्ब हो वो.
उसके साथ प्लस आईएनजी, जैसे कि एम मीटिंग, इज गिविंग, आर वेटिंग, आर वॉचिंग, एग्जाम्पल। शॉर्ट फॉर्म्स, आई एम मीटिंग हर दिस इवनिंग, शी इज गिविंग मी हर बुक, दे आर वॉचिंग टू सी, दे आर वेटिंग टू सी मी। तो यहाँ पे एग्जाम्पल्स में शॉर्ट फॉर्म्स यूज किए गए हैं, पर हम आईएनजी के साथ एम, इज, आर भी यूज कर सकते हैं। जैसे कि मिली इज ड्राइंग अ मैप, मिली इज कैरिंग अ मैप, रिज्वी इज डांसिंग, माला एंड हर फ्रेंड्स आर वॉचिंग बर्ड्स। तो ये थे पॉजिटिव स्टेटमेंट्स। अब हम लर्न करेंगे नेगेटिव स्टेटमेंट इन प्रेजेंट कंटिन्यूअस, यानी नेगेटिव सेंटेंस इन प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। टू मेक नेगेटिव स्टेटमेंट वी यूज दिस फॉर्म। अगर हमें नेगेटिव स्टेटमेंट्स करने हैं, यानी यस का नो, तो हम करेंगे एम इज आर प्लस नॉट, एन ओ टी नॉट। पहले एम इज आर आएगा, फिर नॉट आएगा, फिर जो बेस फॉर्म ऑफ वर्ब्स है वो आएंगे, प्लस आईएनजी आएंगे, जैसे एम नॉट ईटिंग, इज नॉट मीटिंग, आर नॉट कैरिंग। सो शॉर्ट फॉर्म्स और उसके एग्जाम्पल कैसे लिखे, आई एम नॉट वेटिंग, आई एम नॉट ईटिंग राइट नाउ, जॉन इज नॉट मीटिंग अदर्स, दे आर नॉट कैरिंग मैनी बुक्स। फॉर एग्जाम्पल, आई एम नॉट स्टडिंग, दे आर नॉट ट्रेवलिंग। तो ये था हमारा नेगेटिव सेंटेंस इन प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। नाउ क्वेश्चंस इन प्रेजेंट कंटिन्यूअस, टू मेक क्वेश्चंस वी प्लेस द वर्ब बिफोर द सब्जेक्ट। अभी हम क्या कर रहे हैं कि हम जो वर्ब्स बनाते हैं उसके पहले हम सब्जेक्ट लिखेंगे। आई एम ब्रिंगिंग द मैप, एम आई ब्रिंगिंग द मैप, दे आर टेकिंग सम पिक्चर्स, आर दे टेकिंग सम पिक्चर्स। तो ये था क्वेश्चन इन प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। देखो यहाँ पे हमें दिया है क्वेश्चन, यहाँ पे हमें दिया है एग्जाम्पल। सो एम इज आर प्लस सब्जेक्ट में जो हो आई, ही, शी, इट, वी, दे, प्लस जो बेस फॉर्म ऑफ वर्ब हो वो, प्लस आईएनजी। तो हम एग्जाम्पल्स लिखेंगे, एम आई मेकिंग द रिकॉर्ड बुक, इज ही ब्रिंगिंग द फोटोग्राफ्स, आर दे प्लेइंग, आर दे फ्लाइंग बैक इन मार्च। सो एक्सरसाइज सी, कंप्लीट द फॉलोइंग कन्वर्सेशन टू फाइंड आउट तेजस प्लान फॉर समर हॉलीडे। यूज द वर्ब इन द ब्रैकेट, एडिंग सूटेबल हेल्प वर्ब्स वेयर रिक्वायर्ड, अ फ्यू आर डन फॉर यू। तेजा, वी आर प्लानिंग टू वेक अप अर्ली। तो काउंट्स में दिया है प्लान, तो हमें क्या करना है, हमें आईएनजी फॉर्म लगाना है, बेस वर्ब लगाना है और हमें लिखना है। केजरी, वाई आर यू गोइंग टू स्कूल टुमारो, गो का गोइंग हो गया और हमने आर आगे लगाया। ओके, हमने क्या लगाया, सब्जेक्ट लगाया बिफोर वर्ब के पहले, यानी वर्ब के पहले। केजरी, सॉरी तेजा, नो वी आर नॉट गोइंग टू स्कूल, वी आर गोइंग टू गोपालजीज मैंगो फार्म। सो गो का गो होगा आर नॉट गोइंग। केजरी, इज गोपालजी डैश ऑल द चिल्ड्रन ऑफ द विलेज टू हिज फार्म। तो इनवाइट का हो जाएगा इनवाइटिंग और हमें वर्ब लगाना है इज। इज गोपालजी इनवाइटिंग ऑल द चिल्ड्रन ऑफ द विलेज टू हिज फार्म। अभी ये जो थ्री सेंटेंस है, तेजा, केजरी एंड तेजा, यू हैव टू डू इट बाय योरसेल्फ। एक्सरसाइज डी, लुक एट द पिक्चर, कंप्लीट द सेंटेंस अंडर द पिक्चर्स, यूज द वर्ब्स गिवन इन द बॉक्स इन द कंटिन्यूअस फॉर्म। नॉट ईट, नॉट साइलेंट, नॉट स्टार्ट, नॉट वर्क, नॉट रेन। तो हमें क्या करना है, द चाइल्ड इज नॉट ईटिंग फूड, they are not listening to him, the car is not starting, her computer is not working, it is not raining. Difference between using the simple present and the present continuous, we use simple present tense to talk of activities we regularly do and we use present continuous tense to take of activities that are happening now. Simple present, they live in the hills, they speak German, reach us, sing, I write letters. A present continuous mein, they are living in the hills for 10 years. Simple present mein kya hai ki simple sentence hoga. Aur present continuous mein jo
कंटिन्यूसली वो लोग कर रहे हैं अभी हाल प्रेजेंट में, वो होगा. सो दे आर लिविंग इन द विलेज और इन द हिल्स फॉर 10 ईयर्स. दे आर स्पीकिंग जर्मन. रिचा इज सिंगिंग. आई एम राइटिंग अ लेटर. ओके, नाउ एक्सरसाइज ई. कंप्लीट द सेंटेंस विद द करेक्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब इन ब्रैकेट. यूज द सिंपल प्रेजेंट और द प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस. रिमेंबर टू ऐड हेल्पिंग वर्ब्स वेयर नीडेड. हमें जहाँ पे नीड होगी हेल्पिंग वर्ब्स की वहाँ पे हम ले सकते हैं. ओके, सो माई मदर डैश फोक म्यूजिक वेरी मच. सो क्या आएगा, लाइक का लाइक्स हो जाएगा. माई मदर लाइक्स फोक म्यूजिक वेरी मच. टू, शी डैश टू द हिल्स नेक्स्ट वीक टू मीट द पीपल हु मेड द म्यूजिक. ऑप्शन में है ट्रैवल. सो आएगा शी इज ट्रैवलिंग टू द हिल्स नेक्स्ट वीक टू मीट द पीपल हु मेड दिस म्यूजिक. थर्ड वन, डैश अर्नव डैश विथ हर टू द हिल्स. ऑप्शन में है गो. सो हमें यहाँ पे दिया है क्वेश्चन टैग, तो हम लिखेंगे इज अर्नव गोइंग विथ हर टू द हिल्स. 4, 5, 6 यू हैव टू डू इट बाय योरसेल्फ. एक्सरसाइज एफ, कंप्लीट द फॉलोइंग स्टेटमेंट और सेंटेंस विद द करेक्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब इन द ब्रैकेट. यूज द सिंपल प्रेजेंट और द प्रेजेंट कंटिन्यूअस. रिमेंबर टू ऐड हेल्पिंग वर्ब्स वेयर नीडेड. यहाँ पे भी हमें हेल्पिंग वर्ब्स लेने हैं. द बेकरी डैश एट 8 PM एवरी डे. इट इज़ द न्यू ईयर ईव. सो इट इज डैश एट 1 AM टूडे. सो हमें ऑप्शन में दिया है क्लोज. सो द आंसर इज द बेकरी इज क्लोजिंग एट 8 PM एवरी डे. इट्स द न्यू ईयर्स ईव. सो इट इज क्लोजिंग एट 1 AM टूडे. नंबर टू, आई डैश इन द पार्क इन द इवनिंग्स. इट्स रेनिंग एट द मोमेंट. सो आई डैश इन द जिम. सो आई एम एक्सरसाइजिंग इन द पार्क इन द इवनिंग. इट इज रेनिंग एट द मोमेंट. सो आई एम एक्सरसाइजिंग इन द जिम. 3, 4, 5 यू हैव टू डू इट बाई योर सेल्फ इन योर टेक्स्ट बुक. सो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. जज़ाकअल्लाह चिल्ड्रेन, हैव अ ग्रेट डे.